हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल बेस्ट हेल्थ इंडिया। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कफ लिफ्ट एलएस कफ सिरप के बारे में। कफ लिफ्ट एलएस कफ सिरप में कॉम्पोजिशन लेवोसैल्बुटामोल सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल, हाइड्रोक्लोराइड, गुआफेनासिन एक्सपेक्टोरेंस मेडिसिन है। लेवोसैल्बुटामोल फेफड़ों तक पहुंचने वाले सांस लेने वाली रास्ता यानी श्वास नली को आराम पहुंचाकर और उन्हें खोलकर सांस लेना आसान बनाती है। श्वास नली मांसपेशियों में सूजन होने पर लेवोसैल्बुटामोल श्वास नली की दीवारों की मांसपेशियों के सूजन को कम करके आराम पहुंचाता है, जिससे सांस लेने में आसानी होती है। लेवोसैल्बुटामोल सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल, हाइड्रोक्लोराइड, गुआफेनासिन एक्सपेक्टोरेंस मेडिसिन है, जिसका उपयोग बलगम से जुड़ी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। खांसी सूखी या गीली हो, श्वास नली में जलन पैदा करने वाले एलर्जी, बलगम या धुआं को साफ करने और संक्रमण को रोकने में मदद करता है। दमा, अस्थमा, खांसी, COPD, पेट खापना, ये सभी रोग दूर करने के लिए उपयोग किया जाता है। फ्रेंड्स, कफ लिफ्ट एलएस कफ सिरप उपयोग करने के साथ साथ कुछ अदर मेडिसिन भी उपयोग किया जाता है, जैसे एंटीबायोटिक, एंटी एलर्जिक। कफ लिफ्ट एलएस कफ सिरप शेड्यूल H ड्रग है, इसलिए अपने से उपयोग नहीं करना चाहिए। लेवोसैल्बुटामोल एम्ब्रोक्सोल का साइड इफेक्ट की बात करें तो हाइपोकैलेमिया, हाथ कांपना, दस्त, थकावट, उल्टी होना। फ्रेंड्स, कफ लिफ्ट एलएस कफ सिरप की डोज की बात करें तो 2 साल से 12 साल तक के बच्चे को 2.5 ml दिन में 3 टाइम सुबह, शाम, दोपहर 7 दिन तक दिया जाता है, और 12 साल से 18 साल तक के आयु में 5 ml 3 टाइम सुबह, शाम, दोपहर 7 दिन तक दिया जाता है, और 18 साल से ऊपर के व्यक्ति के लिए भी 5 ml दिन में 3 टाइम 7 दिन तक दिया जाता है। फ्रेंड्स, कोई सवाल हो कमेंट जरूर करें, और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।